नेचर यानी प्रकृति एक ऐसा शब्द जो शायद हम सब ने सुना होगा। ये परमात्मा की तरफ से हमें दिया गया एक ऐसा गिफ्ट है जो शायद हम कम ही लोग इस गिफ्ट को खोल पाते हैं। प्रकृति के इस गिफ्ट को देखने के लिए हमें शायद प्रकृति के अंदर यानी प्रकृति की गोद में जाकर के हमें इन गिफ्ट की तलाश कर सकते हैं। बहुत से राज छिपाए रखती है जो नेचर सिलावट है, वही शायद गिफ्ट को ढूंढ पाते हैं। एक आदमी जिसकी आजकल की बिजी लाइफ, आजकल किसी के पास कोई टाइम नहीं है विदाउट अपने काम के। बट अगर हम दिल को सुकून चाहते हैं कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम प्रकृति के साथ हमें बिताना चाहिए। ये प्रकृति बड़ी शांतिमय होती है जो शायद हमारे मन को सुकून दे। इसमें ऐसे गिफ्ट हैं जो ढूंढ कर कि हमें शायद मिलेंगे, बट हमें प्रकृति के अंदर ही जाना पड़ेगा। घर में बैठ कर हम शायद नहीं महसूस कर पाएंगे। ये ऐसा गिफ्ट है जो मन को बहुत बढ़िया कर देते हैं। ये प्रकृति के कुछ बनाए हुए ऐसे चीज़ें हैं जो शायद इनक्रेडिबल है। के बनाए हुए कुछ ऐसे गिफ्ट जो प्रकृति के अंदर हम जाकर के देख सकते हैं। ये सारे गिफ्ट, ऐसे गिफ्ट्स को देखना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। ये कैसे लताएं यहाँ पे इधर दूसरे पेड़ की तरफ गई हुई है, ये सारी लताएं, यानी कि ये प्रकृति का एक ऐसा गिफ्ट है जो शायद मन को इतना अच्छा लगता है। वाओ, प्रकृति इज वेरी नाइस। यहाँ पे हर एक जो जीव है सभी को सिर्फ अपने ही काम से यहाँ पे मतलब है। यानी कि ऐसा लगता है कि ये सब हमसे अटैच नहीं होना चाहते। इनके आशियाने सिर्फ ये पेड़ ही है जो इनको सुकून देते हैं। प्रकृति कितने गिफ्ट अपने साथ लेके चलती है, ये शायद कोई प्रकृति प्रेमी शायद इसको देख सकते हैं।
वाओ, बड़े नाइस है, बड़े अच्छे हैं ये। वाओ, यहाँ पे कुछ ऐसी इनक्रेडिबल चीज़ें भी हैं जो शायद एक अचानक जो हमें शायद मिल जाती हैं, जिनकी हम कोई एक्सपेक्टेशन नहीं शायद कर सकते, बट हमें ये सब नेचर में अंदर, नेचर के साथ अंदर जाकर ही हमें शायद ये सब गिफ्ट देखने को मिल सकते हैं। ये इतना विशाल का है पत्थर, एक ऐसा है कि इस पूरे जंगल में इतना विशाल का है, शायद एक तरह से डिस्कवरी ही है। ये रेयर है शायद इस जंगल में, ये बड़ा पत्थर बहुत ज़्यादा, यानी कि प्रकृति हमेशा डिस्कवरी यानी कि खोज करो तो शायद प्रकृति हमें काफ़ी कुछ नए नए गिफ्ट देती है। वाओ, प्रकृति